फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड्स देखिए, दोनों छोटा बच्चा कितना बड़ा हो गया है। देखिए फ्रेंड्स, अभी इसकी मम्मी कहीं गई है ना, तो मैं आई हूँ इस लोग से मिलने के लिए। ये लोग बहुत जल्दी बड़े हो जाते हैं, 2-3 दिन हुआ है और ये बड़ा हो गया। देखिए फ्रेंड्स, इसके सारे पंख आ चुके हैं और मैं इसके पास उंगली ले जाती हूँ तो ये पंख ऐसे करके मुझे मार रहा है। हेलो बेबी, हेलो बेबी, हेलो हेलो। ये देखिए फ्रेंड्स, मुझे मारने के लिए ऐसे हाथ उठा रहा है। ओ कुटे कुटे। ये बड़ा वाला है जो मुझे मार रहा है, और ये जो छोटा था बिल्कुल, जिसकी आंखें भी नहीं खुली थी। देखिए फ्रेंड्स, कितना बड़ा बड़ा आंख है इसका। देखिए फ्रेंड्स, इसकी मम्मी ने कितना अच्छा घर बनाया है, तार और लकड़ी को मिक्स करके। आई होप आपको दिख रहा होगा। ये ना इस लोग का परमानेंट घर हो गया है। पहले दूसरा चट्टू बनाया था यहाँ पे घर, फिर उसी पे थोड़ा सा लकड़ी वकड़ी डाल के फिर दूसरा चट्टू घर बना लिया है। इसकी तो आंखें भी नहीं खुली थी, अभी कितना बड़ा बड़ा आंख है। देखिए फ्रेंड्स, ये छोटा सा, ये अच्छा बच्चा है, ये शैतान बच्चा, ये मुझे मार रहा है। ये बहुत टेंशन में है। हेलो बेबी, हेलो बेबी, हेलो बेबी। दीदी को नहीं मारते, गंदी बात। दीदी को नहीं मारते, गंदी बात, गंदी बात, गंदी बात, गंदी बात। तुम लोग की मम्मी कहाँ गई है? तुम लोग की मम्मी कहाँ गई है? कहाँ गई है तुम लोग की मम्मी? बोलो। कुटे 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 कुटे। ये बच्चा अच्छा है, बिल्कुल क्यूटिस बेबी है। ये बच्चा अच्छा है, ये बिल्कुल नहीं मारता दीदी को। ये टेंशन में भी नहीं लग रहा है, ये तो टेंशन में लग रहा है। इच्छी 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 मारेंगे, इच्छी मारेंगे, इच्छी मारेंगे, इच्छी मारेंगे। ऐसे सो जाओ, ऐसे चुपकी सो जाओ, ऐसे चुपकी सो जाओ। कितना क्यूटिस लग रहा है। फ्रेंड्स, मैंने इसका नाम रखा है, इसका नाम है ईशु भाई और इसका नाम है बिच्ची। तो इन दोनों का नाम आपको कैसा लग रहा है कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड्स, ओके। और ये लोग दोनों जाएंगे गोलू गोपी और को दीदी से मिलने फिर से। क्या सोच रहे हो तुम लोग? गोदी आओगे? गोदी आओगे बेबी? बेबी गोदी आओगे? गोदी आओगे बेबी? ओ बेबी, तो ईशु भाई सुन ही नहीं रहा है। शैतान लगता है मेरे को, ये बहुत शैतान लगता है। ये अच्छी बच्ची है। बिच्ची, बिच्ची, ये अच्छी बच्ची है, ये दीदी को नहीं मारती है। ओ कितना क्यूट है। तुम लोग की मम्मी कहाँ गई है? तुम लोग की मम्मी कहाँ गई है? कितना क्यूट है, दिखाओ कैसे बैठे हुए तुम लोग। फ्रेंड्स देखिए, ये ईशु भाई कितना गुस्सा है मुझसे, कितना गुस्सा है ये। आओ बेटा, गोदी आ जाओ, गोदी आ जाओ, दीदी के गोदी आ जाओ। आ जाओ बेबी, दीदी को गोदी आ जाओ, आ जाओ। बहुत गुस्सा है ये तो। ये अच्छा बच्चा, ये अच्छा बच्चा, ये दीदी के गोदी आएगा, दीदी के गोदी आएगा। शाबाश, दीदी के गोदी आ जाओ, दीदी के गोदी आ जाओ। देखो ये कितना अच्छा बच्चा है, गोदी आ गया। ये बिच्ची अच्छी बच्ची है, गोदी आ गई है दीदी के। बिच्ची अच्छी बच्ची है, दीदी के गोदी में आ गई है। ईशु भाई गंदा है, छुप गया दीदी को देख के। कैसे छुपा हुआ है तू? इतना आएगा।
बिल्कुल गोल मटोल लग रहा है। और ये बिच्ची कितनी प्यारी लग रही है, गोदी में बैठी हुई है। फ्रेंड्स देखिए बिच्ची की आंख कितनी प्यारी है। बिच्ची जाओ अपने घर में जाओ, बिच्ची अपने घर में जाओ बेबी। आराम से आराम से आराम से आराम से आराम से। शाबाश बिच्ची, बहुत अच्छी बच्ची। शाबाश बिच्ची, बहुत अच्छी बच्ची है। और ये गंदा बच्चों में इसे छुप गया है, मुझे दिख नहीं रहा है। ये रहा ईशु भाई, तुम भी आ जाओ ना एक बार गोदी। कैसे कर रहे हो? एक बार आ जाओ ना बेबी गोदी। ये ईशु भाई भी गोदी आ गया, ईशु भाई भी गोदी आ गया। ईशु भाई भी गोदी आ गया। ओ मारने के लिए हाथ उठा रहे, गंदी बात, गंदी बात। दीदी को नहीं मारते, गंदी बात। ओह मेरे को तो बहुत सारा डर लग रहा है, बहुत डर लग रहा है। कुड़े कुड़े कुड़े, मेरे को बहुत डर लग रहा है। कुड़े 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 कुड़े। ओह दीदी को मार रहे हो, ओह दीदी को मार रहे हो। ईशु भाई क्यों मार रहा है मुझे? कुड़े कुड़े कुड़े। ओह मेरे को बहुत डर लग रहा है। ओह बहुत मार रहा है छोटा सा बेबी, छोटा सा बेबी। टेंशन में, टेंशन में तो कुटी कुटी। मुझे तो बहुत डर लग रहा है, मुझे बहुत डर लग रहा है। छू दो छू दो, छोटे से बच्चे को छू दो, छोटे से बच्चे को छू दो, छू दो, छोटे से बच्चे को छू दो। कुटी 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 कुटी। कहाँ जा रहे हो तुम? छू दो। और बिच्ची क्या कर रही है? ओ बिच्ची को भी गुस्सा आ रहा है, बिच्ची को भी गुस्सा आ रहा है। नो बिच्ची छोटी सी बच्ची है, बिच्ची अच्छी बच्ची है, बिच्ची बहुत अच्छी बच्ची है, बिच्ची बहुत अच्छी बच्ची है। ईशु भाई को गुस्सा आता है, बहुत गुस्सा आता है। ईशु भाई को छू दो, ऐसे छू दो। कुटे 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 कुटे। अच्छा अपनी बहन के पास आके बैठो, चलो इधर आओ ना। कितना गुस्सा क्यों है तू? इतना मासूम सा बेबी है और गुस्सा होता है। इधर आओ, अपनी बहन के पास आके बैठो, यहाँ बैठो, अपनी बहन के पास बैठो। देखो कौवा आ गया बाहर। मम्मी आएगी तो मम्मी को उठा देना, दीदी मिलने आई थी, ठीक है? कुछ अच्छा लग रहा है बेबी, कुछ अच्छा लग रहा है बेबी, कुछ अच्छा लग रहा है। अच्छा अपनी बहन को छुपा लिया है ईशु भाई, अपनी बहन को छुपा लिया है। ऐसे गुस्सा नहीं होते छोटे से बेबी, इतना टेंशन में नहीं होते हैं। मैं तो बस मिलने आती हूँ तुम लोग से, तो इतना गुस्सा क्यों है? कुटे कुटे कुटे। ओके बाय करो। क्या हो गया? कितना गुस्से। कुटी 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 कुटी। अच्छा बाय करो, बाय बाय बेबी, बाय बेबी। तो टेंशन क्यों है? मैं जा रही हूँ ना। अपने सारे फ्रेंड्स को बाय बोल दो। फ्रेंड्स ईशु भाई गुस्सा हो गया है और बिच्ची सो रही है, तो इन लोग को बाय कर दीजिए। ओके बाय फ्रेंड्स।